धरती से विलुप्त हुए ऐसे जानवर जिन्हें साइंटिस्ट आज भी जिंदा करने में लगे हुए हैं। नंबर 1, सेबर टूथ कैट। बाघ जैसे दिखने वाले इस जानवर के अवशेष कई सालों पहले मिले थे। साइंटिस्ट का मानना है कि यदि इस जानवर का डीएनए अफ्रीकी लोयन के डीएनए में मिक्स कर दिया जाए तो हो सकता है इस लंबे दांतों वाले खुंखार शिकार को वापस देख पाए। नंबर 2, वूली मेमथ। 10,000 सालों पहले विलुप्त हुए इस बड़े दांत वाले हाथी के 21 जून 2022 को इस हाथी के बच्चे के अवशेष मिले हैं। साइंटिस्ट का मानना है कि वूली मेमथ का डीएनए अफ्रीकन हाथी में मिक्स करके वूली मेमथ को वापस लाया जा सकता है।